أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. سلام محمد. خلاق کائنات اپنے کلام بلاغت نظام میں ارشاد فرما رہا ہے، جو بھی دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو اختیار کرے گا، فلن یقبل منہ، اس کا کوئی بھی عمل شرف و قبولیت حاصل نہیں کر سکتا. وہ ہوا فی الآخرت من الخاسرین، اور ایسا انسان آخرت میں آٹا اٹھانے والوں میں سے ہے. پڑھنے والا اسلام ایک مکمل دین ہے. اسلام نے ہماری زندگی کے کسی گوشے کو تنہا نہیں چھوڑا ہے. آپ کی زندگی میں کوئی ایک ایسا لمحہ نہیں آ سکتا کہ جہاں آپ کو ہدایت کی ضرورت ہو اور ہدایت کرنے والا نہ ہو. آپ کی زندگی میں کوئی ایک ایسی سانس آ اور جا نہیں سکتی ہے اس میں آپ کو رہنمائی کی ضرورت ہو اور اسلام میں رہنمائی نہ ہو. اور بات ہے کہ ہمیں معلوم نہیں رہتا ہے اسلام کہاں پہ کیا کہہ رہا ہے، یہ ہماری غفلت ہے. ورنہ اسلام ایک مکمل دین ہے اور اس نے ہمارے سامنے ایک مکمل نصاب رکھا ہے. اور صرف یہ نہیں کہ اس نے ایک مکمل نصاب رکھا ہے، صرف اس نے ہمیں کتاب نہیں دی ہے بلکہ صاحب کتاب بھی دی ہے. یہ دیکھو، ہم نے صرف کتاب نہیں بلکہ کچھ ایسی زبات مقدسہ تمہارے درمیان بھیج دی جو تمہیں پریکٹیکل کر کے دکھائیں کہ اگر ہم نے کہا ہے نماز پڑھو تو کیسے پڑھنا ہے یہ بتائیں، ہم نے کہا ہے حج ادا کرو تو حج کیسے کرنا ہے وہ یہ بتائیں، اگر ہم نے کہا ہے سچ بولو تو سچے کیسے ہوتے ہیں تم ان میں دیکھو، اگر ہم نے کہا ہے وعدے کی وفا کرو تو وفاداری کسے کہتے ہیں یہ بتائیں گے. ہر چیز جس کی تمہیں ضرورت ہے. اور اسی لیے ہمارے یہاں مقام عمل میں ایک جو حجت ہے ہمارے لیے قرآن حجت، پھر ہماری اپنی حجت ہمارے لیے، اور اسی میں ایک چیز ہے سیرت. سیرت جو ہے وہ کیا ہے؟ قول، فعل اور تقریر معصوم کا. قول معصوم کیا ہے؟ جو معصوم نے کہا ہے کہ یہ کرو ہمیں وہ کرنا ہے. فعل کیا ہے؟ معصوم نے جو کر کے دکھایا ہے، جو عمل انجام دیا ہے اسی اعتبار سے تم انجام دو، یہ سیرت پہ عمل کرنا ہے. اور تقریر معصوم یہ ہے کہ معصوم کے سامنے کوئی عمل انجام دیا جائے اور معصوم اس کو رد نہ کریں، منع نہ کریں، اس کے خلاف کچھ نہ کہیں، ان کی خاموشی اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ عمل انجام دیا جا سکتا ہے. اسی مجموعے کو سیرت کہا جاتا ہے. قول معصوم سیرت ہے، تقریر معصوم سیرت ہے، فعل معصوم سیرت ہے. سلوات پڑھتے جب معصوم کی سیرت بیان کی جائے گی تو چونکہ ہم لوگ غیر معصوم ہیں تو اگر ہم بتائیں گے کہ وہ اس طرح سے انہوں نے
वफादारी की, तो हमको ये समझ में आएगा कि सबसे बड़े बेवफा हम, क्योंकि मकाम अमल में जमीन और आसमान का फासला। अगर ये कहा जाएगा कि मोमिनीन के हुकूक को अदा किया जाना चाहिए, तो फिर उसमें जब हम मासूम की सीरत बयान करेंगे तो आपको लगेगा कि ये इसके हमारा अमल जो है इससे बहुत दूर है, और हो सकता है कभी कभी खिलाफ सीरत मासूम हमारा अमल, खुदा न खास्ता हमारे किसी के साथ ऐसा हो कि मासूम कुछ कर रहे हो, हम उसके खिलाफ कर रहे हों। अगर हम जो शिया अली हैं, हम जो अहले बैत के मानने वाले हैं, हम जो करबला वालों के मानने वाले हैं, अगर हमारा ही अमल उनके अमल के खिलाफ चला गया तो फिर किसी और से का शिकवा किया। सलावत पढ़ते हैं अल्लाह अल्लाह। ये दावा जो है कि हम चाहने वाले हैं तो मोहब्बत के कुछ तकाजे भी हैं। ये शहादत में है, उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान, लोग आसान समझते हैं मुसलमान, और इसी आसानियों की वजह से कभी दाएश अपने को मुसलमान कह रहा है, कभी बगदादी अपने आप को मुसलमान कह दे रहे हैं। ये इसलिए क्योंकि वो इस्लाम जो वो इस्लाम समझ रहे हैं वो हकीकी इस्लाम नहीं है। अगर दले अहले बैत से इस्लाम लिया होता तो फिर न ये दाइश बनते, न ये उसामा बनता, न ये अम्मार। और एक बात का हमेशा ख्याल रखिएगा कि बाराबंकी से वालिद साहब के रास्ते बहुत पुराने हैं, हम लोग भी बाराबंकी शहर में हैं, लेकिन पहली बार जो बाराबंकी शहर हमने देखा है वो शायद 17-18 साल के सिन में पहली बार, वरना लखनऊ से जोरास करीब है, आना जाना बहुत कम होता था। अभी भी बहुत से हमारे अज़ीज़ और अकरमा हैं, ज़ीशान साहब के साथ आना जाना होता है, तो ये जब बताते हैं तो पता चलता है कि एक और लिंक है कहीं से। तो बहुत से लोग हैं जो बुजुर्ग हैं रिश्ते में, उम्र में, हर लिहाज से, हो सकता है कि अगर हम इस हैसियत से ना होते तो ये लोग वो होते तो हम लोगों के पहले काम खींचा करते। एक तो ये कि बुजुर्ग है, हमें भी उसका ख्याल है, अगर किसी के शान में गुस्ताखी हो रही है हो भी जाती है कभी मिले जाने में, उसके लिए माजरत। दूसरी चीज ये है कि जब कोई बात कही जाती है तो अक्सर ये होता है कि हर आदमी अपने ऊपर नहीं लेता, वो दूसरे को ऊपर डाल देता है। बात एक कॉमन सी है, लेकिन वो कहा जाता है कि आज उन्होंने ऐसा पढ़ दिया तो क्या तुमने उनको समझाया था, इन्होंने उनको समझाया था। ये सारी चीजें जो होती हैं वो इसलिए होती है क्योंकि हमारे जहन में कुछ ख्याल होते हैं, उसी एतबार से हम उन्हीं ख्याल को हकीकत का रूप देते हैं और समझते हैं कि उनको कहा होगा, इनको कहा होगा, जबकि ये मासूम के फरमूदात है और मासूम ने सबको कहा है, किसी को नहीं छोड़ा। मासूम ने सबको कहा है, सबकी हिदायत के लिए हमें यहाँ पे, हम लोग तो इसीलिए यहाँ आके दोहराते हैं कि शायद आप लोगों को बता रहे हैं तो कुछ गैरत आए तो हम भी अमल करें, और आप लोगों से उम्मीद है क्योंकि आप करबला वालों का तस्करा कर रहे हैं, इस फर्श पे आके गैरतें थोड़ा बेदार होती है, जहाँ गैरत बेदार होती है वहाँ अमल की गुंजाइश बढ़ जाती है। जब कोई लड़का बहुत बिगड़ जाता है तो आखिर में हम लोग यही कहते हैं यार खानदान की इज्जत का सवाल है, देखो ऐसी हरकत न करना, यानी आखिरी हथियार यही है कि उसकी गैरत को ललकारा जाए, उसके एहसासात को उभारा जाए। करबला वो सरजमीन है जिसने बेगैरत मुसलमानों की गैरत को ललकारने की क्योंकि अगर करबला का तस्करा ना होता, अगर ये बातें ना बताई जाती तो ये तो बेगैरत समाज है, ये सब भूल जाता। आजकल कौन किसी का एहसान ख्याल रखता है, वरना मजलिस का ये उन्वान की बुनियादी मोहसिनीन इस्लाम कौन है ये खुद बता रहा है कि हमें समझाना पड़ेगा कौन है, तुम मानने वाले नहीं है। ये अलमिया है, ये हमारी बेगैरती है, ये हमारे समाज की बेगैरती है, हमारा जो चलन है, जो ट्रेंड है समाज में उसका असर है। तो लिहाजा इसी को किसी के पाले में गेंद फेंकने की जरूरत नहीं है, किसी और को ये सोचना कि उसको निशाना बनाया गया उसकी जरूरत नहीं है,
अब अगर अभी यहाँ कह दिया जाए कि भाई कुछ लोग ऐसे हैं जो नमाजी नहीं, तो जाहिर से बात है एक आध लोग ऐसे होंगे बास की निगाह में, हो सकता है वो अपने घर में पाबंद में पढ़ते हों, लेकिन चूंकि इनको मस्जिद में नहीं दिखेंगे तो कह देंगे कि तुम नमाजी नहीं। ये भी अक्सर होता है, इसे सुवेदन कर, सुवेदन से इस्लाम ने मना किया। जब तो हमारे सामने पढ़ोगे तभी तुम मुसलमान हो। जनाब अबू तालिब के साथ ये मुसलमान यही कर रहे हैं, वो नहीं और तमाम चीजें नहीं देख रहे, हमारे सामने कलमा नहीं पड़ा, तुम कौन होते हो जो तुम्हारे सामने कलमा हो रहा है? हमें अपने खुदा की इबादत करना है, हम उसको लिए जवाब दें और बात मस्जिदों में आना चाहिए जरूरी है, लेकिन हो सकता है कुछ मजबूरियां होंगी थी। हमें खुदा को जवाब देना है, लिहाजा खुदा की बारगाह में हम जवाब दे हैं तो उसकी बारगाह में हमें इबादत गुजार होना है। हमें दुनिया को समझाने की जरूरत नहीं है, दुनिया के सामने बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन खुद हमारा अमल ही बताता है। देखिए नमाजें पढ़ने में से कुछ नहीं होने वाला है, एक इंसान हो सकता है नमाजें पढ़ता है लेकिन जब बाहर निकले तो कभी इनका हक मार दे कभी उनका हक मार दे, हो सकता है एक इंसान किसी मस्जिद का मुतवल्ली हो, अभी सब मस्जिद ही में रह रहे हैं आप कहीं और न चले जाइएगा, हो सकता है इंसान किसी मस्जिद का मुतवल्ली हो लेकिन वो उसी मस्जिद के मुतवल्ली होने के बावजूद मकाम इबादत में वो सबसे पीछे हो, हो सकता है कि इंसान किसी मस्जिद का इमाम हो लेकिन उस मस्जिद का इमाम मोहल्ले वालों से लड़ता रहे और उनके हुकूक को खाता रहे, तो इसका मतलब यह है कि न इसके मुतवल्ली बनने से इसे कोई फायदा हुआ है, न इसके इमाम बनने से इसको कोई फायदा हुआ है। असल हमारा अमल है जो बताता है कि हम खुदा से कितने करीब हैं, अहले बैत से कितने करीब हैं। किसी को भी कहा जाएगा लोग फौरन अपने ऊपर ले रहे हैं, आजकल मौसम है फसल है फसल आजाद, अब आजादारी के मौसम में होता है बहुत से लोग चाहते हैं कि आजादारी बहुत अच्छे तरीके से बर्पा की जाए, सब लोग मिलजुल के इस मिशन को आगे बढ़ाए, जिनके दिल में दर्द होता है बहुत से लोग आगे आते हैं जाते हैं लोगों से सवाल करते हैं चंदा इकट्ठा करते हैं, किस लिए? ताकि हमारी आजादारी बर्पा की जाए। मकसद क्या है? मांगने का, किसी के आगे हाथ फैलाना अच्छा नहीं, लेकिन बहुत से लोग हैं जो मांगते हैं, अच्छे अच्छे लोग हैं लेकिन मांग रहे हैं, भाई साहब इतना पैसा दे दीजिए जुलूस है ये वो है, और बात है कि इतने इस टाइप के जितने भी अमल हो उसमें शफाफियत होना चाहिए, कितना हमें चंदा मिला और कितना हमने जो है उसको खर्च किया। वरना होता यह है बहुत सी जगह कि जाहिर में लोग चंदा कर रहे होते हैं दर हकीकत धंधा कर रहे होते। तो ये तो दुनिया है, ये कहीं भी अपनी दुकान खोल सकती है, इसके लिए मस्जिद की जरूरत नहीं है, इमामबाड़े की कोई शर्त नहीं है, किसी भी मौके पे कहीं पे भी किसी को जबरदस्ती मरीज बनाया जा सकता है, किसी को जबरदस्ती मुसीबतों का मारा दिखाया जा सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारी जरूरत ये नहीं है कि हम एक मरीज की मदद करना चाह रहे हैं, नहीं, इस मरीज के आगे हमें अपना धंधा चलाना है। तो जहाँ चंदा है किसी नेक मकसद के लिए, वो लोग काबिले सद एहतराम, आप बैठे रहेंगे उन्होंने जाके बर्गर मांगा, कितने इदारे हैं हमारे यहाँ, कितनी मस्जिदें हैं, कितने इमामबाड़े हैं, तो इसी तरह जाके लोगों से पैसा मांग मांग के जमा कर करके हम लोगों ने वो इदारे कायम किए हैं, वो मस्जिदें कायम की हैं, वो इमामबाड़े बाड़े बनाए गए हैं। क्यों? ताकि जिक्र हुसैन होता रहे, जिक्र खुदा होता रहे। जो लोग ये काम करते हैं वो हम उन्हें क्या अजर देंगे, जिसके लिए उन्होंने काम किया है उन्हें बेहतरीन अजर से नवाजने वाले हैं। सलावत पढ़ने वाले याद रखो, हमें हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि इस्लाम एक मुकम्मल दीन है और हम लोग नामुकम्मल मुसलमान, ये भी हकीकत है। हम इधर से इस्लाम संभालते हैं तो उधर से छूट जाता है। इन्नी तारिकुम फिकुम सकलैन, हम तुम्हारे दरमियान दो गरा कर चीजें छोड़े जा रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ ये होता है कि जब हम अहले बैत का दामन पकड़ते हैं तो कुरान छूट जाता है, कुरान के साए में चले जाते हैं तो अहले बैत के हक में कोताही हो जाती है। तो ये जो डिसबैलेंस इस्लाम है
ये इस्लाम काबिल कबूल नहीं है। बैलेंस होना चाहिए कुरान के साथ भी और इतरत के साथ भी, यानी ना कुरान आपके हाथ से छूटने पाए ना अहले बैत का दामन आपके हाथ से छूटने पाए, क्योंकि कुरान और अहले बैत दोनों एक साथ है। अगर आप कुरान समझ लेंगे तभी अहले बैत समझ में आएंगे, और अगर अहले बैत की मारिफत हासिल करेंगे तभी कुरान समझ में आएगा। चलो आप पढ़ दे अहले बैत के लिए क्या कहा जाता है, देखो अली के चेहरे पे नजर करना इबादत है। कुरान के लिए क्या कहा जाता है, कुरान को देखना इबादत है। अहले बैत के हुजूर बैठना उन्हें सुनना बेहतरीन इबादत है, इससे अच्छी इबादत हो ही नहीं सकती। लेकिन कुरान के लिए क्या कहा जाता है कि अगर पढ़ नहीं सकते हो तो कम से कम सुना करो। ये कुरान सुनना जो है ये भी बेहतरीन इबादत है। कुरान के लिए क्या कहा गया, खुद कुरान में गवंजना हाजर कुरान आला जबलिन, अगर हम इस कुरान को पहाड़ पे नाजिल करते तो तुम देखते कि किस तरह से रेजा रेजा हो जाता। और मौलाए कायनात क्या कह रहे हैं, लौ अहब्बनी जबलुन लतहाफत, अगर हमारी मोहब्बतों को पहाड़ पे नाजिल कर दिया जाए तो वो रेजा रेजा हो जाए। यानी एक तरफ मोहब्बत अली है, मोहब्बत अहले बैत है जो पहाड़ को रेजा रेजा कर सकती है, एक तरफ कुरान के लिए भी ये इरशाद फरमाया जा रहा है। यानी बताया जा रहा है कि दोनों के वजन को समझने की कोशिश करो। अगर इन्हें सकलैन कहा गया है, दो गरा कद्र चीजें कहा गया है, तो तुम्हें कुरान को भी अपनाना होगा, अहले बैत के दामन को भी पकड़े रहना होगा। चलो आप पढ़ लें आप कुरान हमें हुक्म देगा, क्योंकि कल मैंने थोड़ा सा इशारा दिया था, आज उसी को थोड़ी सी वजाहत के साथ बयान कर दूं। कुरान हमें हुक्म देगा, हदीसें हमसे ये कहेंगे कि जब मोमिन से मिलो तो तुम्हें मोमिनीन को सलाम करना चाहिए। लेकिन अहले बैत उन कंडीशनों को, हालात को हमारे सामने क्लियर करेंगे कि कब किसको कैसे सलाम करना है। मैंने कहा था देखिए इस्लाम एक इतना जामे मजहब है, उसने हमारी जिंदगी के हर लम्हे के लिए एहकाम भी बयान किए हैं और मासूमीन ने अमल करके दिखाया भी। अब देखिए सलाम करने की बात है, सलाम कौन किसे करे। अगर एक इंसान सवारी पे जा रहा है और बैठे हुए लोगों के पास से गुजरे, सब हदीसें हैं, इतनी हदीसें अरबी में याद करना भी मुश्किल है और आप लोगों को सुनाना भी मुश्किल है, कि अगर इंसान जा रहा है बाजार से और सामने लोग बैठे हुए हैं तो ये जो सवार है ये बैठे हुए लोगों को सलाम। अगर एक जमात गुजर रही है, आप एक जमात के पास से गुजर रहे हैं, ज्यादा लोग बैठे हुए हैं, आप अकेले जा रहे हैं, तो जो तन्हा आदमी उसका फर्ज ये है कि वो जमात को सलाम करे। अगर मोमिनीन दो ग्रोह में जा रहे हैं, इधर से 10 आदमी उधर से 20 आए, तो जो 10 हैं उनका फरीजा ये है कि वो 20 लोगों को सलाम करे। और आप देखिए कितने कवानीन है, कहा देखो सवारी पे अगर तुम, अब उस जमाने की सवारी बताई गई, कहा अगर आप सवारी पे हैं तो अगर कोई इंसान खच्चर पे सवार तो उसे वो इंसान जो खर पे सवार, तो आप सोचेंगे बताइए ये उस जमाने की सवारियां, यानी अगर कोई गधे की सवारी करो तो ये उसको सलाम करे, और जो उस सवारी पे सलाम, जो अगर कोई इंसान घोड़े पे सवार जा रहा है तो जो घोड़े पे सवार है उसे चाहिए कि वो उस खच्चर सवार को सलाम करे। देखिए आप इसमें बहुत तवज्जो कीजिएगा, सबसे जो नीचे सवारी है उसको नहीं कहा जा रहा है सलाम करने, जो उससे ऊपर वाला है, तुम ऊंचे हो सलाम तुम्हें करना। अब तुम्हारे पास अगर बेहतर सवारी है तो जो तुमसे बेहतर सवारी वाला है वो तुम्हें सलाम करे। यानी इस्लाम ये कहना चाहता है, ये समझाना चाहता है कि जब अच्छी सवारी मिल जाए तो ऐठने की जरूरत नहीं है, सलाम कर सकते हैं। आप आज के इस्लाम में अगर समझिए, देखिए ये वजाहत है हदीस की, अपने हिसाब से कहने का मतलब यह है कि अगर तुम फॉर्चुनर पे जा रहे हो तो इनोवा वाले को सलाम करो, और अगर इनोवा वाला वैगन आर वाले के पास जाए तो वो उसे सलाम करे। बरअक्स नहीं होना चाहिए कि जिसके पास वैगन आर है, मारुति 800 है, वो
सोचे सवारी हमारी छोटी है, इनकी सवारी बड़ी है तो हमें इन्हें सलाम करना है। नहीं, इस्लाम ये चाहता है कि बड़ी सवारी पे बैठने के बाद तुम्हारे अंदर गुरूर ना पैदा होने पाए, क्योंकि जहाँ गुरूर पैदा होता है वहाँ इंसान खुदा के मुकाबले में आ जाता है। खुदा की बर्दाश्ती नहीं है कि किबरियाई में कोई हमारे करता है। तो फिर उसकी जजा क्या मिलती है? कहा जब मोमिन एक मोमिन से मुसाफिया करता है
तो फिर गुनाह उसके इस तरह से जड़ते हैं जैसे सूखे हुए दरख्त के पत्ते गिरते हैं, जैसे सूखे हुए पत्ते पतझड़ के मौसम में दरख्तों से बराबर गिरा करते हैं, उसी तरह से जितनी देर आप मुसाफिया करते हैं उतनी देर आपके गुनाह चढ़ रहे होते हैं। तो अब इससे अच्छा क्या हो सकता है कि किसी से हाथ भी मिल जाए, और जब हाथ मिलेगा तो दिल भी मिल जाएंगे, और जब दिल भी मिल रहा हो और हाथ भी मिल रहे हो और उसके साथ साथ गुनाह भी कम हुए जा रहे हो, तो फिर कौन बेवकूफ इंसान है जो इतने मुनाफे का सौदा नहीं करना। अब आजकल जो हौजे में मुताले होता है वो तखसुसी होता है। पहले जो होता था कि एक ही आलिम दीन में बहुत सी चीजों पर निगाह है उसकी, तो उसमें बहुत से पहलू तिशना रह जाते। अब क्या होता है तखसुसी, एक आदमी जो है किसी इमाम का सियासी किरदार क्या है, किसी इमाम का अखलाकी पहलू क्या है, उस पर कहीं कई जिल्द किताबें लिखी जाती हैं। और ये तारीख का जब आप मुताला कीजिए, हदीस की किताबों को देखिए और मेहनत कीजिए, तो आपके ऊपर रोज नए नए बात खुलते हुए चले जाते हैं। अलमिया ये है हमारा कि हम लोग सिर्फ दो चार हदीसें सुन लेते हैं और उसी में अपने आप को सब कुछ समझ लेते हैं, और फिर उसका नतीजा ये होता है कि अगर किसी आलिम दीन ने या किसी मरजा ने कोई फतवा दिया हो तो उसके खिलाफ हम लोग खड़े हो जाते हैं। ये जो हम खिलाफ खड़े हो रहे हैं ये अपनी जहालत का सबूत दे रहे हैं और उसके अलावा कुछ नहीं है। इंशाल्लाह अगर मौका रहा तो इस हवाले से भी गुफ्तगू की जाएगी। लेकिन आप सोचिए कि एक सलाम जो इस सलाम के लिए कितने कायदे और कानून बयान किए, क्योंकि कल मैंने जिक्र किया था तो सोचा थोड़ा सा देख लें, एक निगाह डाली और उसके बाद कि उसे बयान कर दिया जाए। आप जाइए जो अखलाकी कुतुब है उसमें देखिएगा कितनी तफसील से ये तमाम चीज़ें बयान की गई हैं, किस तरह से हमें मोमिनीन का ख्याल रखना चाहिए, किस तरह से हमें एक दूसरे से मोहब्बत करना चाहिए, ये सलाम करना, ये मुसाफिया करना, ये गले मिलना, ये एक साथ मजलिस में बैठना, ये एक साथ नमाज में जाना, ये सब इसलिए है कि आपस में मोहब्बत कायम। ये मोहब्बत अगर कायम रहेगी तभी हम तरक्की कर सकते हैं, और अगर हमने आपस में नफरतें पाल ली तो जहां नफरतें राज करती हैं वहां तरक्की नहीं। और कभी कोई इंसान ये ना सोचे कि जो हमसे थोड़ा दूर हो गया, कल भी मैंने जिक्र किया था जनाब सुहैल और आज की तारीख में जनाब हुर की बात की जाए, दोनों किरदार ऐसे हैं कि कोई क्या था उससे मतलब नहीं है, लेकिन क्या इनकलाब आ सकता है उसके बारे में। एक इंसान हो सकता है नाराज हो, ये इंसान जो है हमसे नाराज है और इनसे कभी दोस्ती नहीं हो सकती है और कभी इनसे मिला नहीं जा सकता है, लेकिन अगर करबला को मद्देनजर रखिए तो यहाँ जोहैर जैसे लोग भी इधर आ सकते हैं और जो रास्ता रोकने वाला हुर है वो भी इधर आ सकता है। कल जिसने रास्ता इसलिए रोका था कि इनपे पानी बंद करना है, इन लोगों से बहस देना है, वही इनकी तरफ आ जा रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारे समाज में अगर कोई नाराज है तो हमारी कोशिश ये होना चाहिए कि आखिरी वक्त उसे मनाने की कोशिश की जाए, अपने साथ लाने की कोशिश की जाए। ये करीब लाना ये करबला वालों का दर्द है, दूर करना ये यजीदियों का काम है। और हम अपने कहने से कभी नहीं पहचाने जाएंगे, हमेशा आप याद रखिएगा, हम कहने से नहीं पहचाने जाएंगे। हाँ सामने लोग चुप रहेंगे कि अपने आप को वहाँ करबलाई करते हैं, उसे नहीं करते हैं, हम हमेशा अपने अमल से पहचाने जाएंगे। आप कहें कि हम करबलाई हैं, हम हुसैनी हैं, हम शिया हैं, लेकिन अमल ऐसा हो कि अपने ही समाज में इतना ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो जाए, इतना ज़्यादा एक दूसरे से इख्तलाफ हो जाए, तो जो इस बात का सबूत है कि आप कह तो रहे हैं कि हम सब शिया हैं, शिया हैदर कलार हैं, हम सब शिया अली हैं, लेकिन आपने दिल से किसी को अली का शिया माना नहीं है। अगर अली का दोस्त माना होता तो फिर खुद दोस्ती भी की होती, आपने दोस्ती की नहीं की है, इसका मतलब आप उसे शिया नहीं समझ रहे हैं। लिहाजा अगर शिया कह रहे हैं तो उसको समझने की भी कोशिश की। चलो आप पढ़ रहे हैं और करबला इसीलिए एक दरसगाह है, इस दरसगाह के हवाले से बहुत गुफ्तगू की जा सकती है। दरसगाह है जहाँ से हमें सीखना है, जो मेंबर पे है वो भी सीखेगा, जो बानी है उसे भी सीखना है, जो लोग आते हैं उन्हें भी सीखना है,
सिर्फ सीखने के लिए है, और करबला हमें सिखाने और सुधारने के लिए, उसके अलावा कुछ और नहीं है करबला। अगर हम यहाँ से नहीं सीख पाएंगे, अगर हम यहाँ से नहीं अपने समाज और माशरे को संवार पाएंगे, तो फिर कोई और प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलने वाला। आप जाइए लोगों को इकट्ठा करना चाहिए, अगर आप अपनी बेस पे अपनी बुनियाद कि हमें आज 100 मोमिनीन को इकट्ठा करना है, और आप किसी पार्टी का बैनर लगाइए या अपनी अलग पार्टी बना लीजिए या कुछ और बना लीजिए, आप चिल्लाते रहेंगे कोई नहीं आएगा। लेकिन जब मुहर्रम आता है और आप सिर्फ एक सियाह परचम लगाते हैं, फिर आपको कहना नहीं पड़ता है कि किसे आना है और किसे नहीं। अगर हुसैन ने आपको इत्तेहाद का इतना अजीम प्लेटफॉर्म दे दिया है, तो फिर कौम में इख्तलाफ, तो फिर हमारे दरमियान इस तरह की दूरियां। एक फर्श हजार आप बिछा दीजिए, यहाँ मजलिसों में तो कोई ये भी नहीं कहता कि फलां ने बुलाया और फलां ने नहीं बुलाया। नहीं, हमें तो पता है कि इस फर्श हजार के जाहिरी बानी भले ही कोई हो, लेकिन इस फरशहजा के असल बानी और इस फरशहजा पे इंतजार करने वाली अगर कोई शख्सियत है, तो जनाब जिसे जनाब फातिमा का बुलावा आ जाए, उसको किसी और बुलावे में डाल। अजीजों, यही सब चीजें हैं जिन्होंने हुर जैसों को करबला में हुसैन के साथ, देखिए इब्तदा में हुर ने रास्ता रोका, और न सिर्फ एक रास्ता रोका था बल्कि लजामे फरश में हाथ डाल दिया। कोई मामूली बात नहीं है, आ जाइए और किसी के सवारी को पकड़ लीजिए, नजामे फरज में हाथ डाल, बहुत ही सख्त तौहीन थी। लेकिन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हज़रनाक हुए, तो पलट कर उसने यही कहा कि आपकी मादरे गिरामी का जो मकाम व मर्तबा है, मैं उनकी शान में ये जो एहतराम सैयदा। फिर उसके बाद खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहतराम, आप देखिए हुर ने घेरा जरूर, लेकिन जितनी नमाजें हुई वो इमाम हुसैन के पीछे पड़ा। जब आप नमाज पढ़ चुके हैं, तब तक उसने कहा है कि आप बाजो नसीहत कीजिए, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जितनी बातें भी की हैं, वो चाहे करबला में हो या करबला से पहले हो, सारी बातें आपने नमाज के वक्त के आसपास की, आपने समझाया है, और ने इतना एहतराम किया। अभी जो आप एक बात कहना है, मसायल भी हैं और फजाइल भी। देखिए करबला के मैदान में जनाब उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पहले रास्ता रोका, और फिर उसके बाद कैसे पानी पिलाया और सारी बातें भी लगा, और फिर उसके बाद करबला के मैदान में वहाँ गए, खैमों को हटवाया गया फुरात के किनारे से, वहाँ पे भी जनाब उन्होंने इमाम हुसैन के खैमे में नहीं। फिर यहाँ तक कि शब आशूर आ गई, और शब आशूर भी जनाब उन्होंने इमाम हुसैन के खैमे में नहीं। शब आशूर जनाब उधर ही है यजीद के खैमे में, और शब आशूर एक सवाल उठता है कि जब करबला का हर एक लम्हा, हर एक फर्द, हर एक जर्रा प्लानी के तहत, तो सवाल उठता है भाई जनाब अलैहिस्सलाम ने क्या कारनामा अंजाम दिया हमारे सामने, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम छोटे छोटे बच्चों को क्यों लेकर आए? देखिए मेरा ख्याल है, लेकिन इस हवाले से भी सोचिएगा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम छोटे छोटे बच्चों को क्यों लेकर आए, और ये बच्चे जो हैं बास आखिरी देखे पढ़ते हैं, सुना भी होगा ना आपने कि शब आशूर तक सदाए अलतश की आवाज, अलतश की सदा सुनाई दी है, लेकिन आशूर के बाद फिर अलतश की सदा नहीं सुनाई दी। पढ़ते हैं क्यों? क्योंकि कोई पानी लाने वाला नहीं। लेकिन मेरे जहन में एक चीज, एक ख्याल और आता है कि हुसैन क्यों छोटे छोटे बच्चों को लाए थे, ये क्यों लेकर आए थे करबला के मैदान में? देखिए इमाम हुसैन इसलिए लाए थे इन छोटे छोटे बच्चों को, इन बच्चों को अलतश की सदाएं बुलंद करना था। ये अलतश की सदाएं वो बच्चे क्यों बुलंद कर रहे हैं जिन्हें पता है कि यहाँ हमें कोई पानी पिलाने वाला नहीं है? यहाँ के छोटे छोटे बच्चे तो ऐसे हैं कि अपने आप को पालने से गिरा कर चले आते हैं इसलिए कि हमें मक्तल में आना है, और तीर खाने के बाद इसलिए मुस्कुरा देते हैं ताकि सामने दुश्मन को दर्श दिया जा सके। फिर वो छोटे छोटे बच्चे वहां क्यों सदाए अलतश बुलंद कर रहे हैं? अजीजों, हुसैन का सामना हुर से हुआ, हुसैन की तरफ हुर नहीं आए, करबला के मैदान में हो रहा है लेकिन हुसैन की तरफ नहीं आए, साथ मुहर्रम से पानी और खाना बंद हो गया लेकिन हुसैन की तरफ हुर नहीं आए, शबे आशूर नमूदार हो गई लेकिन हुसैन की तरफ हुर नहीं आए। हुसैन की तरफ हुर कब आए हैं? जब शबे आशूर उन्होंने अलतश की सदाएं सुनी है। तो अजीजों कहने दीजिए कि हुसैन की करबला में अलतश की सदाएं भी रायगा नहीं थी, वो हुर जैसों को अपनी तरफ बुलाने के लिए।
ये अजमत है उन अलातश की सदाओं की, ये बच्चे यूं ही अलातश की सदाएं नहीं बुलंद कर रहे थे, ये हो जैसों को बुला रहे थे। और आज के दौर में भी अगर आप सुनना चाहें तो करबला से अलातश की सदा आ रही है, आज के हुर को अपनी तरफ बुला रहे हैं। अगर हुर में इतनी इतना ज्यादा मारफत हो तो दौरे हाजिर का हुर भी उन अलातश की सदाओं में लंबा ये अलातश की सदाएं। इसलिए हाजिर हो जनाब हुर उन अलातश की सदाओं से मजबूर हुए हैं। आवाज सुनी बच्चों को, यहाँ पर लाने वाला मैं था, आज ये बच्चे जो प्यास के आलम में इस तरह अलातश की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, इसका सबब मैं बन। एक बार हुर आते हैं अपने फर्जंद से कहा, बाज रवायतों में अपने गुलाम को भी लिया है, अपने फर्जंद को लेकर आए हैं, किस तरह से आए हैं इस अंदाज से कि मेरे चेहरे को रोमान से ढक दिया जाए। मैं नहीं चाहता हुसैन के हुजूर में इस तरह एक बार आते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कदमों पर, किसी ने अपने आप को गिरा दिया, आका मेरा सलाम लीजिए। हुसैन कहते हैं इस आलम में जब कोई हमें पूछने वाला नहीं है, कोई हमें पानी पिलाने वाला नहीं है, कोई हुसैन का ख्याल रखने वाला नहीं है, कौन है जो आके सलाम कर रहा है? आका मैं हुर हूँ, मैं आपका गुनहगार हूँ। एक बार हुसैन ने एक लम्हा नहीं लगाया है, ए हुर कहते आका मैं आपसे माफी चाहता हूँ, मैं आपका गुनहगार हूँ। हुसैन ने फौरन ही हुर को अपने कलेजे से लगाया और ऐलान करते हैं, हुर हमने भी तुझे माफ किया, हमारे परवरदिगार ने भी तुझे माफ किया। एक लम्हे में इमाम हुसैन ने हुर को हजरत हुर बना दिया। एक बार अपने आगोश से लगाया है, कलेजे से लगाया है, एक अजीब जुमला इमाम हुसैन कहते हैं, ए हुर जब तुम दुश्मन बनकर आए थे तो हुसैन ने पानी से तुम्हारी पजीराई की थी, ए हुर आज तुम इस आलम में दोस्त बनकर आए हो कि हुसैन पानी पिलाना भी चाहे तुम नहीं पिला सकता है। नहीं आका मैं पानी पीने नहीं आया हूँ, मैं अपनी जान का दर्जाना पेश करना चाहता हूँ। हुसैन ने कहा नहीं मैं तुम्हें इजाजत नहीं दूंगा। कहा नहीं आका मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी जान का दर्जाना पेश करूँ, लेकिन उससे पहले इजाजत दीजिए, मेरा ये बेटा चाहता है इसे मैं पहले आपकी खिदमत में पेश करूँ। हुसैन ने कहा नहीं मैं तुम्हारे सामने जवान बेटे को मरने की इजाजत नहीं दूंगा। उन्होंने बहुत ज्यादा इसरार किया, नहीं आका इजाजत दीजिए। एक बार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जनाब हुर के फर्जंद को इजाजत दी है, फर्जंद गया है मैदान जिहाद में, उसने क़िताल किया। एक बार आवाज दी है, इमाम जनाब हुर मख्तल की तरफ दौड़े हैं, जनाब हुर कहते हैं जब मैं मख्तल की तरफ आया तो मैं मख्तल में पहुंचा तो क्या देखता हूँ कि मुझसे पहले हुसैन मख्तल में मौजूद है और मेरे बेटे का सर हुसैन की आगोश में हुर के बेटे का फर्जंद का सर है। एक बार रवायतें कहती हैं कि हुर आगे बढ़े हैं, आगे बढ़ने के बाद उन्होंने अपने हाथों को डाला है, अपने बच्चे को अपने लड़के को उठाना चाहते हैं। एक बार इमाम हुसैन सीने पे हाथ रख के हुर को पीछे ढकेलते हैं, ए हुर तुम्हारा इरादा क्या है? हुर ने निगाहों को झुकाए हुए जवाब दिया, ए मौला अपने बेटे का लाशा उठाना चाहता हूँ। एक बार हुसैन ने कहा, ए हुर क्या तुमने कभी ऐसा मंजर देखा है कि एक ज़ईफ़ बाप अपने जवान बेटे का लाशा उठाए? ए हुर हुसैन तुम्हें जवान का लाशा न उठाने देगा, जी चाहता है हाथों को जोड़ के अर्ज करो, ए मौला अभी कुछ वक्त गुजरने के बाद अरे मामूली फर्जंद ना होगा, हम शमीये पैगंबर और आप मख्तल में होंगे, लाशे को उठाना चाहेंगे उठा ना सकेंगे, बनी हाशिम के बच्चों को आवाज देंगे, ए बच्चों आओ जवान का लाशा है सही बात से उठाए। वाह हुसैन ہمارے درجات کی بلندی کا سبب ہمارے ناسوں کو رشتگان کی بخشش کا وسیلہ ہمارے لاج رومان میں ہمارے کربلا کے سپنے میں شفائے کامل وان ہو گیا ہمارے یہاں جو ہے اپنے وطن سے دور ہیں انہیں اپنے وطن خاص کر ایام میں اپنے وطن کو آنا نہیں سکتا ہمارے رام جہاں جہاں بھی مسلمان جو دنیا میں موجود ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت جہاں جہاں بھی شیعہ میں حضرت پڑھا ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت ہمارے رام
ہمارے علماء کرام کا یہ نام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم ہے۔ ہمارے لاہم درم حکومت حسین کی قبول اور ہمیں اس لائق بنا کہ ہمارے وقت کے معاملے قبول ہو، ہمارے شمار ان کے ساتھ معاف ہوں۔